नमस्कार पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। प्रबल वर्षा नहीं माड़ी आसुची कालबैशाखी प्रभाव में अपराह्न राज्य में प्रबल बर्षिब 24 घंटार अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात नहीं सूचना रखिला विभाग। आज उत्तर ओडिशा समेत पश्चिम ओडिशार केतेक स्थान को भारी वज्रपात सांगक बिजुली घड़घड़ी और हालुकार मध्यम धरणर वर्षा सह गोटे जिला को प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेज राज्य में कालबैशाखी प्रभाव जो दिन तापमात्रा कमिबार लगी गुड़गुड़ी बढ़िबार लगी उपकूल जिलार अनेक स्थान में गुड़गुड़ी सांगक पश्चिम ओडिशा रे ताती ह्रास पाई पाणीपाग केन्द्र सूचना जारी होती। स्थिति आगामी 5 दिन पर्यंत राज्य में देखा मिल अधिकांश स्थान को आज येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। आगामी 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति कंधमाल कलाहांडी नुआपड़ा बलांगीर बौद्ध सोनपुर अनुगुल संबलपुर बरगड़ और झारसुगुड़ा जिला पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दी जाएगी। पक्षे कालबैशाखी प्रभाव में आसंता काली राज्यर अनेक स्थान विशेषकर पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे कमिबो दिन तापमात्रा कौन जिला को येलो सह ऑरेंज वार्निंग जारी होई नथिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। केवल उपकूल जिलार अनेक स्थान में आसंता काली गुड़गुड़ी देखा मिल 29 तारीख बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति को येलो वार्निंग दी जाएगी। ए समस्त जिला मानक आसंता काली गुड़गुड़ीर संभावना करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेज राज्य में कालबैशाखी आसुथिबारु तातीरु मिलुछि सामान्य आश्वस्ति। आसंता 2 तारीख पर्यंत एभली स्थिति लागि रहिबार संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना जारी होइछि। तो निश्चय जानतु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट। 24 घंटे केउ सब जिला मानकर बिजुली घड़घड़ी वज्रपात केउ सब जिला मानकर भयंकर वज्रपात सांगक कालबैशाखी झड़ और केउ सब जिला मानकर प्रबल वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी जारी रहिबो। यासो आज अपराह्न मध्यरात्रि मध्य केउ सब जिला मानक कालबैशाखी नहीं येलो वार्निंग सह ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। केउ 8टी जिले में भयंकर कालबैशाखी नहीं पश्चिम और उत्तर ओडिशा को जारी होइछि सतर्क सूचना। ता पूर्व वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करंतु। यासो फेसबुक रे देखले पेज को फॉलो लाइक शेयर कमेंट करिया पई जय भूलंतु रे। भारतीय पाणीपाग विभाग रु आसिला बड़ सूचना। राज्य में कमुछि दिन तापमात्रा पश्चिम में खसुची पारद उपकूल में गुड़गुड़ी वृद्धि पाउछि एवं पाणीपाग विभाग जारी सूचना अनुसार आसंता कालीठू पश्चिम ओडिशा रे तापमात्रा अधिक ह्रास पाइबार संभावना रही 2 तारीख पर्यंत एभली स्थिति लागि रहिबा नै सूचना दैछि विभाग। एपटे आज अपराह्न राज्यर अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लागि रहिबो। ऑरेंज वार्निंग नहीं 7 जिला को सतर्क रहिबा पई कुआ जायछि। से सब जिला हेउछि मयूरभंज केउझर अनुगुल देवगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिला। ए सब जिले में थिले 24 घंटा पई सतर्क रहिबा पई विभाग रो परामर्श दिया जायछि। ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। सर्वाधिक वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़ केउझर जिले में देखा मिलू बोली विभाग सूचना जारी होगा पर समस्त जिला को सतर्क रहिबा कहुई। समस्त जिला मानक भयंकर घूर्णिझड़ आज देखा मिल 50 ରୁ 60 किलोमीटर समय समय 70 किलोमीटर झटका पवन जीवार संभावना थिबारु पाणीपाग केन्द्र सतर्क करा जायछि। एपटे उपकूलवर्ती जिला समेत अधिकांश स्थान को आज येलो वार्निंग जारी होइछि। से सब जिला हेउछि बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल ढेंकानाल बौद्ध सोनपुर बौद्ध बलांगीर नुआपड़ा जिला पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दी जाएगी। समस्त जिला मानकर बिजुली घड़घड़ी वज्रपात लगी रहिबो। अनेक स्थान में घूर्णिझड़ देखा मिल 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह वज्रपात जारी रहिबो।